हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। आज हम रिव्यू करेंगे i10 नियोस का। ये नई वाली i10 है। इसमें आपको 4 वेरिएंट मिलेंगे: एरा, मैग्ना, स्पोर्ट्स, एस्टा। इसका टॉप वेरिएंट एस्टा है। फ्रंट में इसमें आपको हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाएंगे। ये आपको स्पोर्ट्स वेरिएंट से मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। हेलोजन में आपको टर्न इंडिकेटर मिलेंगे, LED DRL। इसमें आपको कोई भी फॉग लैम्प का ऑप्शन नहीं मिलेगा, किसी भी वेरिएंट में नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको हुंडई का लोगो मिल जाएगा नया वाला। ग्लॉस ब्लैक में आपको फ्रंट ग्रिल मिलेगी। साइड में इसमें आपको 15 इंच के एलॉय व्हील्स मिल जाएंगे, डायमंड कट। एग्जैक्ट साइज 175/60 R15 है। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिलेंगे, रियर में ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे। साइड से कुछ इस तरह का लुक है। इसमें आपको 8 कलर ऑप्शंस मिलेंगे। ORVM इसमें आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल एंड फोल्डेबल मिलेंगे। टर्न इंडिकेटर आपको ORVM पे मिलेंगे। डोर हैंडल आपको क्रोम में मिलेंगे, रिक्वेस्ट सेंसर, बी पिलर ब्लैक टेप के साथ, रूफ रेल, शार्क फिन एंटीना। यहाँ पे आपको GI10 की बैजिंग मिल जाएगी। रियर से कुछ इस तरह का लुक है। रियर में आपको कनेक्टेड टेल लैंप्स मिल जाएंगे। ये सिर्फ डमी के लिए है, टेल लैंप्स ये वाले हैं। यहाँ पे आपको ब्रेक लाइट मिल जाएगी, टर्न इंडिकेटर, रिवर्स लाइट, ग्रैंड i10 की बैजिंग, हुंडई का लोगो, नियोस की बैजिंग, रिवर्स पार्किंग कैमरा। यहाँ पे आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाएगा, रियर डिफॉगर, रियर वाइपर। इसमें आपको 2 रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलेंगे, दोनों साइड आपको रिफ्लेक्टर मिल जाएंगे। नीचे की साइड आपको एग्जॉस्ट मिलेगा। अब टेल गेट को अनलॉक कर लेते हैं। टेल गेट अनलॉक करने के लिए आपको यहाँ पे स्विच मिल जाएगा। रियर पार्सल ट्रे, इसमें आपको कवर्ड टेल गेट मिलेगा। बूट लैम्प, नीचे की साइड आपको स्पेयर व्हील मिल जाएगा, 14 इंचेस का टूल किट। यहाँ पे आपको ग्रॉसरी हुक मिल जाएगा। अब टेल गेट को क्लोज कर लेते हैं। इसमें आपको 37 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा। इस गाड़ी के मेन राइवल्स है मारुति स्विफ्ट और टाटा टियागो। अगर मैं इसको स्विफ्ट से कंपेयर करूं तो इसमें आपको कई सारे फीचर्स एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। इस प्राइस में आपको स्विफ्ट ZXi मिलेगी। उसमें आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स नहीं मिलेंगे, डायमंड कट अलॉय व्हील्स भी नहीं मिलेंगे। उसमें आपको कई सारे फीचर्स मिसिंग है जो आपको इसमें मिल जाएंगे सेम प्राइस में। इसमें आपको कूल्ड ग्लव बॉक्स मिलेगा, रूफ रेल मिल जाएगी, शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा, और भी कई सारे फीचर्स मिल जाएंगे। सेफ्टी में इसमें आपको 2 एयर बैग्स, ABS, EBD, रिवर्स पार्किंग कैमरा, रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, सीट बेल्ट वार्निंग, हाई स्पीड अलर्ट, स्पीड सेंसिंग, ऑटो डोर लॉक, और भी कई सारे सेफ्टी फीचर्स मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको GI10 की बैजिंग मिल जाएगी। रियर का डोर आपको ड्यूल टोन फिनिशिंग में मिलेगा। इनसाइड डोर हैंडल आपको सिल्वर फिनिशिंग में मिलेगा। पावर विंडो की कंट्रोल, स्पीकर, बॉटल होल्डर। रियर के एड्रेस आपको एडजस्टेबल मिलेंगे। सेंटर में आपको 2 AC वेंट मिल जाएंगे। यहाँ पे 12 वोल्ट का सॉकेट, ये इसकी कंपटीशन में आने वाली गाड़ियों में नहीं मिलेगा। सेंटर में आपको एक कैबिन लैम्प मिल जाएगा हेलोजन में। दोनों साइड आपको ग्रैम हैंडल्स मिल जाएंगे विथ कोट हुक। रियर से फ्रंट का कुछ इस तरह का लुक है। अब इसके इंजन ऑप्शंस की बात कर लेते हैं। इस पर्टिकुलर वेरिएंट में आपको सिंगल इंजन ऑप्शन मिलेगा, मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ। इसका नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन है। अंडरबॉडी इंजन गार्ड आपको इसमें नहीं मिलेगा। यहाँ पे किसी भी तरह की कवरिंग भी नहीं है। अब बोनट को क्लोज कर लेते हैं। बोनट इसका पहले से ज़्यादा हैवी लग रहा है। इसमें आपको कुछ इस तरह की की मिलेगी, लॉक अनलॉक टेल गेट के स्विच के साथ। लॉक करेंगे सिंगल ऑन, अनलॉक करेंगे डबल ऑन।
यहाँ पे आपको कीलेस एंट्री के लिए स्विच मिल जाएगा। फ्रंट का डोर आपको ड्यूल टोन फिनिशिंग में मिलेगा। इनसे डोर हैंडल आपको सिल्वर फिनिशिंग में मिलेगा। चारों पावर विंडो की कंट्रोल, पावर विंडो लॉक का स्विच। इसमें से ड्राइवर साइड पावर विंडो आपको ऑटो अप एंड डाउन के साथ मिलेगी। लॉक अनलॉक के कंट्रोल, ORVM एडजस्टमेंट एंड फोल्डिंग के कंट्रोल, स्पीकर, बॉटल होल्डर। ड्राइवर साइड सीट आपको 6 वे एडजस्टेबल मिल जाएगी, हाइट, रिक्लाइन और स्लाइडिंग के साथ। इसमें आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलेंगे, फैब्रिक प्लस लेदर अपॉल्स्ट्री। यहाँ पे आपको पुश बटन स्टार्ट मिल जाएगा, ट्रैक्शन कंट्रोल का स्विच, हेडलैम्प की बीम को एडजस्ट करने के लिए स्विच। फुटवेल में आपको इल्यूमिनेशन मिल जाएगी, ड्राइवर एंड को ड्राइवर साइड। इसमें आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा। कुछ इतना आपको इंजन का साउंड मिलेगा। राइट साइड आपको स्पीडोमीटर मिलेगा, लेफ्ट साइड टैकोमीटर। यहाँ पे आपको फ्यूल गेज मिल जाएगा, इंजन टेम्परेचर। सेंटर में आपको एक MID मिलेगी, इसको आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इस पर्टिकुलर वेरिएंट में आपको लेदर रैप्ड स्टीयरिंग व्हील मिलेगा, यहाँ पे सिल्वर फिनिशिंग। लेफ्ट साइड आपको इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स मिल जाएंगे, राइट साइड आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाएंगे। इसमें आपको कुछ इस तरह का हॉर्न मिलेगा। राइट साइड हेडलैम्प के टॉगल, इसमें आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स मिलेंगे। लेफ्ट साइड वाइपर के टॉगल। सेंटर में आपको 8 इंचेस का टच स्क्रीन मिलेगा। ये पर्सनली मुझे इसके सेगमेंट में सबसे बेस्ट लगता है। ये सपोर्ट करेगा एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले, रेडियो, ब्लूटूथ, नेविगेशन और भी कई सारी चीज़ों को सपोर्ट करेगा। इसमें आपको DRVM भी मिल जाएगा। इसमें आपको 4 स्पीकर्स मिलेंगे। अब करते हैं इसका एक साउंड चेक। All these white lies got me hypnotized. Got my head getting in my bed, I'm broken. It's only a matter of time. Shifting my paradigms. आपको इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी लगी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। यहाँ पे आपको 2 AC वेंट मिल जाएंगे, हज़ार्ड लैम्प का स्विच, ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल। यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग मिल जाएगी। आई थिंक ये इसके सेगमेंट फर्स्ट फीचर है। यहाँ पे आपको USB टाइप C का पोर्ट मिल जाएगा, यहाँ पे USB का पोर्ट मिल जाएगा, यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग के लिए पोर्ट मिल जाएगा। इसमें आपको 5 स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ऑप्शन मिल जाएंगे। ट्विन कप होल्डर्स, यहाँ पे आपको थोड़ी सी स्पेस मिलेगी की प्लेस करने के लिए। मैनुअल हैंड ब्रेक, कुछ इस तरह का लुक है। यहाँ पे आपको थोड़ी सी स्पेस मिल जाएगी, यहाँ पे आप अपना फ़ोन प्लेस कर सकते हैं। इसमें आपको कूल्ड ग्लव बॉक्स मिलेगा, ये आपको सिर्फ एस्टा वेरिएंट में मिलेगा। को ड्राइवर साइड सनशेड पे आपको वैनिटी मिरर मिल जाएगा। माइक, ड्राइवर साइड आपको टिकट होल्डर मिलेगा। तो यही था i10 न्यूज़ का रिव्यू। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। इस वीडियो को शूट करने में आया था रामजी हुंडई। अगर आपको हुंडई का कोई भी प्रोडक्ट देखना है और आप उदयपुर या नियर बाय उदयपुर से हैं तो आप इन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं। इनकी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।